हिम्मत मत हारना मेरे दोस्त, अभी वहाँ तक पहुँचना है जहाँ लोग औकात की बात करते हैं। जिंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी गर तेरा साथ हो। जिंदगी से मेहनत, आज की तकलीफ एक दिन तुम्हें खुद की नजरों में बड़ा बना देगी। क्योंकि जिंदगी में सबसे खूबसूरत एहसास ये नहीं होता कि दुनिया तुम्हारी तारीफ करे। सबसे खूबसूरत एहसास वो होता है जब तुम आईने में खुद को देखकर कहो, मैंने हार नहीं मानी।